तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि फ्रेंड्स आप अपने नाम का फ्रेंड्स आईफोन जैसा प्रोफेशनल रिंगटोन फ्रेंड्स कैसे बना के अपने दोस्तों को फ्रेंड्स चौंका सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको करना है कि फ्रेंड्स अपना प्ले स्टोर फ्रेंड्स ओपन कर लेना और फ्रेंड्स वहाँ से एक आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है फ्रेंड्स FDMR। तो फ्रेंड्स ये सर्च करने के बाद फ्रेंड्स एप्लीकेशन आ जाएगा आपको सामने। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। फ्रेंड्स मैंने डाउनलोड कर रखा है, तो मैं यहाँ से आपको ओपन करके तो फ्रेंड्स ये ऐप ओपन होने के बाद थोड़ा ऐसे लोडिंग लेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमको दो फ्रेंड्स ऑप्शन मिल जाते हैं, मेक ए रिंगटोन और सर्च रिंगटोन्स। तो फ्रेंड्स आपको सिंपल है कि सेकंड वाले ऑप्शन पे आपको फ्रेंड्स टैप करना है। और फ्रेंड्स टैप करने के बाद यहाँ ऊपर देखिए आपको फ्रेंड्स सर्च नेम पे लिखा रहा होगा, वहाँ पे फ्रेंड्स अपना नाम फ्रेंड्स सर्च कर लेना है। तो फ्रेंड्स सर्च करने के बाद यहाँ पे हमारा नाम आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नाम अगर फ्रेंड्स नहीं आता तो फ्रेंड्स मैं बता दूँगा कि आपको अपने नाम का कैसे कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ से मैं अपना कोई ले लेता हूँ, शिवम भैया ले लेता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमें ये सब करने के बाद फ्रेंड नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमें एडिट पे फ्रेंड्स क्लिक करना है। और फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा सारा वो आ जाएगा। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर शिवम भैया को काटने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर शिवम भैया को काटने के बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर राजपूत फ्रेंड्स लिख देता हूँ। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सेकंड वाले पे अपने नाम के पीछे जो फ्रेंड्स लगाना है वो फ्रेंड्स आप लिख लीजिए। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। तो फ्रेंड्स ये लिखने के बाद यहाँ से आप चाहे तो किसी और फ़ोन का भी फ्रेंड्स रिंगटोन ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आईफोन का ही फ्रेंड्स ले रखा है। तो फ्रेंड्स ये सब करने के बाद फ्रेंड्स आपको हरे से में क्रिएट रिंगटोन का ऑप्शन दिख रहा होगा, उसको फ्रेंड्स आपको दबा देना है। तो फ्रेंड्स ये आपके नाम का फ्रेंड्स रिंगटोन बना देगा। तो मैं फ्रेंड्स इसको आपको बजा के सुना देता हूँ। शिव राजपूत प्लीज पिक अप द फोन। तो फ्रेंड्स कितने अच्छे तरीके से ये बन चुका है। फ्रेंड्स अगर आपको दूसरे फ़ोन से ही बनाना है तो फ्रेंड आप बना सकते हैं दूसरे फ़ोन का भी रिंगटोन यहाँ से फ्रेंड। फिर आप यहाँ से इस रिंगटोन को फ्रेंड्स सिंपली डाउनलोड्स भी फ्रेंड्स कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक कर दे।